अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट तसव्वुर खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हाउ टू डू द बिज़नेस। mazda 3500 पेश खिदमत है जी। बहुत ही ज़बरदस्त कंडीशन है जी। गाड़ी मौजूद है जी लाहौर में और 16 फुट बॉडी है और 4G फ्रेम है, जापानी क्रैंक है जी और पावर स्टीयरिंग है और साइड ब्रेक है, 5 नटी हिस्सा और बहुत ही ज़बरदस्त कंडीशन है जी। 2005 मॉडल है। बाकी मज़ीद डिटेल्स के लिए ओनर का नंबर मैं वीडियो के एंड में दे दूँगा और गाड़ी की डिमांड है वो भी बता दूँगा, आप ज़रूर रब्ता कीजिएगा। इंशाल्लाह आग पे नसीब में होगी तो इंशाल्लाह ज़रूर मिल जाएगी। बाकी वही गुजारिश कि हमारा मकसद सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन देना होता है, बाकी आप लेन देन